अरे भाई भाई भाई, कौन सी गाड़ी चोर चुरा के ले जा रहा है, कैसे पता चलेगा? चलो देखते हैं। क्या यही गाड़ी चोर चला रहा है? लेकिन इसको देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत कर। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूँ, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और इसका तो पापड़ बन गया।